फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही लाजवाब रेसिपी, जिसे देख के आपके मुंह में पानी आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो मटन कीमा ले लिया है, देख सकते हैं। इसे मैंने अच्छे से धुल लिया है। इसमें ऐड करने के लिए मैंने ले लिया है 1 कटोरी चने का दाल, जिसे मैंने अच्छे से धुल लिया है। तो अब हम लेंगे एक प्रेशर कुकर, उसमें हम ऐड करेंगे चने की दाल को। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कीमे को। तो इस तरीके से बनाने से बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। इसमें ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक आधा चम्मच। तो नमक हमें बाद में भी ऐड करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधे चम्मच हल्दी पाउडर, कलर के लिए, बिल्कुल ऑप्शनल है। 1 इंच अदरक का टुकड़ा हम ऐड करेंगे बारीक बारीक कट करके। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ढेर सारा लहसुन कलियाँ, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसे अच्छे से हम मिक्स करके हम ढक्कन लगा के रख देंगे गैस पे 2-3 सीटी आने के लिए। तब तक हम दूसरा तैयारी कर लेते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे मैंने 4 प्याज को लंबे लंबे शेप में कट कर लिया है। 3 टमाटर मैंने कट कर लिया है बारीक बारीक। और 7-8 मैंने हरी मिर्च को दरदरा पेस्ट बना लिया है, यानी इसको अच्छे से दरदरा कर लिया है। ढेर सारा धनिया का पत्ता कट कर लिया है। तो मसाला मैंने 4 लाल मिर्च लिया है, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया, 1 बड़ी इलायची, 3 छोटी इलायची, थोड़ा सा दालचीनी है, 15-16 काली मिर्च है, 4-5 यहाँ पे लौंग है। इसको हम पाउडर बना लेंगे, थोड़ा सा इसको भून के तावे पे। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे मैंने पाउडर बना लिया है। तो मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा कच्चापन उसका दूर कर लेंगे। उसके बाद से हम उसका पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे अच्छे से पक चुका है ये कीमा। इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पीस लिया है, आप देख सकते हैं गाइस। अब इसमें हम सारी चीज़ों को ऐड करेंगे। सबसे पहले हम प्याज ऐड करेंगे, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मिर्चें, टमाटर को, धनिया को, सारा हम इसी में ऐड कर लेंगे। तो इस तरीके से बनाने से बहुत टेस्टी बन के रेडी होता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप किस तरीके से बनाती हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ गाइस, मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ये बर्तन थोड़ा छोटा लग रहा है मुझे, तो अब हम दूसरे प्लेट में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। और उसको अच्छे से हम मसल के अच्छे से हम इसको मसल लेंगे। तो इसमें हम नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। तो नमक को आप अच्छे से चख लीजिएगा, उसके बाद से इसमें ऐड कीजिएगा। तो देख सकते हैं इस यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसका हम टिकिया तैयार कर लेंगे गोल शेप में। आप किसी भी शेप में इसे बना सकती हैं। बहुत टेस्टी बनके रेडी होता है इस तरीके से। तो देख सकते हैं गैस, यहाँ पे मैंने बना लिया है इतना सारा। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो ये बहुत कम तेल में बनके रेडी हो जाता है, बहुत टेस्टी भी लगता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तावे पे हम अच्छे से सेक लेंगे उसको। आपके पास नॉन स्टिक हो उस पर भी अच्छे से सिका सकता है। लोहे की तवा हो उस पर तो और टेस्टी लगता है अगर सेके तो कबाब को। तो देख सकते हैं गैस, इस तरीके से हम सेक लेंगे। और दूसरी साइड भी हम उसी तरीके से सेक लेंगे। अलट पलट के इसको अच्छे से सेकेंगे। तो ये कबाब थोड़ा सॉफ्ट होता है, देख सकते हैं गैस। तो हम इसे निकाल लेते हैं और दूसरा भी हम इसी तरीके से सेक लेंगे। तो प्लीज़ गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक भी कर दीजिएगा। आप देख सकते हैं गाइज, बहुत प्यारा बन के रेडी हो जाता है, बहुत चटपटा। देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। आया कि नहीं मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा है, बहुत चटपटा बन के रेडी हुआ है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। और किस जगह से मेरी वीडियो देख रही हैं मुझे कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। आप देख सकते हैं इस माशाल्लाह बहुत प्यारा बन के रेडी हुआ है। तो प्लीज़ गाइस, मेरा सपोर्ट करना नहीं भूलिएगा। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक